सुबह से मेरा दिमाग ख़राब हो गया था गाइस। देख सकते हो एक ऑटो वाले ने नई गाड़ी पे हमारी ऐसे ठोक के चला गया था। इससे कवर भी फट गया था और मेरा दिमाग भी फट गया था। मैं सर पकड़ के बैठ गया था कि ये कहाँ पे बनेगा। फिर उसके बाद उसको पकड़े, उसके दूसरे तीसरे दिन वो आया। उसके बाद फिर उसको लेके गए डेंटिंग पेंटिंग की दुकान। तो फिर उसने रीटच करवाया। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं हमारी नई नेक्सॉन गाड़ी में रीटच हो रहा है अभी। और रीटच होने के बाद जैसी पहली थी हमारी गाड़ी वैसी हो गई है। पर फिर भी हल्का हल्का जो प्लास्टिक टूटा हुआ था वहाँ का वो बेकार है, और कवर जो फटा था उसने सिल के लेके आ गया कवर। बाकी जो रीटच हो रहा है देख सकते हो गाइस, हो चुका है। जैसी पहली थी वैसे हो गया है गाड़ी। और उस ऑटो वाले को तो ऐसा लगता है कि बॉल पावर के मारू, चिचटाई चट। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग।